LG top load washing machine model WF-T7519JG। हम इसको चालू करेंगे। जैसे हमने प्लग दबाया वैसे ही ऑन हो चुका है बिना पावर बटन दबाए, और कोई बटन काम नहीं कर रहा है। प्रॉब्लम पीसीपी का है। अभी हमको चेक करना है पीसीपी के अलावा और इसमें कुछ खराबी है, जैसे कि मोटर, ड्रेन मोटर, इनलेट वाल्व, इस सारे चीज़ों को हम चेक करेंगे विदाउट पीसीपी के थ्रू। जैसे हम डोर खोलते हैं, प्रॉब्लम पीसीपी। ये है इसका सर्किट बोर्ड। हम इसको डायरेक्ट चेक करेंगे। ये वायरिंग, 2 जंपर वायर लेना है इस तरह से। एक जंपर वायर इसमें आपस में जोड़ देना है। ये मेन सप्लाई, ये दोनों कॉमन, ये दोनों डीए, ये दोनों इनलेट वाल्व, ये दोनों मोटर। ठीक है, अभी हम चालू करेंगे। जी ऑपरेट हो चुका है। इनलेट वाल्व, इनलेट वाल्व, अब मोटर। क्लॉक, ये एंटी क्लॉक। अभी हम स्पिन करेंगे। अभी हम स्पिन करने वाले, और एक वायर, जंपर वायर हमको लगने वाला है। ये दोनों को हम इसमें हम लगा देंगे। ये दोनों को हमने मेन सप्लाई के साथ कनेक्ट किया है। अभी हम चालू करेंगे। वायर मैंने लगाया नहीं, इसलिए इसको मैंने पकड़ा। अभी वायर लगाना बाकी है, चालू करना बाकी है। हमको रेड में कनेक्ट करना है। ये है स्पिन। तो इस तरह से हम सारे पार्ट्स को हम चेक कर सकते हैं, कौन सा पार्ट खराब है या कौन से पार्ट की वजह से पीसीपी शॉर्ट होता है या नहीं होता है। हमने चेक किया, आपने देखा। अगर आपको समझ में आया तो अच्छी बात है, नहीं समझ में तो दूसरी बार वीडियो को देख के आपको समझ में आ जाएगा।